जिससे तुम प्यार करते हो और वो खुश है तो ऑटोमेटिकली तुम खुश रहते हो। अब साफ सीधी बात है, लोग फिल्टर हो गए भाई। जो लोग मेरे को पसंद करते हैं वो खुश हो जाएंगे, जो लोग पसंद नहीं करते भाई वो दुखी या जेलस हो जाएंगे कि साड़ा देख क्या कर रहा है। यही होता है ह्यूमन नेचर भाई। लोग होते हैं ना, जो कई लोग होते हैं, अच्छे लोग भी होते हैं, बुरे लोग भी होते हैं। जो बुरे लोग होते हैं जो जेलस होते हैं दूसरे से कि साड़ा आगे बढ़ रहा है जिंदगी में, देखो कैसे पार्टी कर रहा, फुल मौज काट रहा, वो वहीं पे रह जाते हैं भाई। और जो लोग ये होते हैं ना कि अरे वाह यार ये है लाइफ, हम भी ऐसा कुछ करें बड़ा जिससे हम भी इतना एंजॉय कर पाए, इतनी बढ़िया पैसे पूसे कमा पाए, वो होते हैं मोटिवेटेड लोग।